हेलो भाई, एक दिक्कत हो रही है। मेरे छोटे भाई की 12वीं होली है और उसे नोएडा में बढ़िया सा पीजी को नहीं मिल रहा। अच्छा रे, फिर तो उसे राज कॉलिविंग पीजी में लेके आजा। वहाँ उसने सबसे बढ़िया फैसिलिटीज मिल जाएंगी। चाल फिर मैं उसने लेके आऊं तू पीजी पे, तू मन्ने पीजी पे ही मिलिए। पर अंबरा तो बजे 1 बजे फोन प्लस होने वाले नंबर आता फिकर ना करे जनू। छोटे भाई, तू अपने कपड़े लत्ते पैक कर ले और चाल मेरी गैलिया राज कोलिविंग पीजी में। तेरी गैल फिरे यू मोहल्ला रे। फिर कचौन लाडले, इब तू राज कोलिविंग पीजी में आ गया से, इब तू आड़े मौज ले।